Hey guys, in this video we're unboxing this massive box. So I have purchased this Samsung QLED monitor and the model is CJ79. तो चलिए इसे unbox करके देखते हैं. तो I was looking for a wide screen monitor that is जिसका aspect ratio around 21:9 का हो और जो curved हो. तो मेरे को ये बेस्ट मिला. I know that it's around 2 साल पुराना मॉनिटर है ये. इसके पहले शायद से इसका FJ या समथिंग वैसे कुछ था जो इसका पुराना वाला वर्जन था, बट इसमें 2 थंडरबोल्ट 3 पोर्ट्स मिलते हैं एज़ कम्पेयर टू दी प्रीवियस वर्जन. तो दैट विल बी इंटरेस्टिंग. और इसके अंदर में हमें USB 2 मिलता है. दैट इज़ अ बिट सैड एज़ कम्पेयर टू जो फास्ट USB 3 आ गए हैं आजकल में. तो जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे हमें शुरू में मिला है एक मैसिव सा पावर ब्रेक, क्योंकि इसे चार्ज करने में भी आपको हेल्प मिलता है. एज़ यू नो कि इसके थ्रू आप अपने डिवाइसेस को चार्ज भी कर सकते हैं. एज़ इट इज़ इतना बड़ा मैसिव सा पावर ब्रेक है ये यहाँ पे. और ये है इसका चार्जिंग पोर्ट साथ में, और यहाँ पे एक दूसरा एंड है जहाँ पे दूसरा केबल लग के इसको चार्ज किया जा सकता है. सो ये कांस्टेंट पावर में रहेगा एंड द डिवाइसेस दैट इज़ कनेक्टेड फॉर डिस्प्ले वो भी संग संग में इसके साथ चार्ज होते रहेगा. सो दैट्स इंटरेस्टिंग. और फिर निकलता है ये. सो लेट्स सी इसके अंदर में क्या मिलता है हमें. तो कुछ पैम्फलेट्स हैं यहाँ पे एंड द क्विक सेटअप गाइड. इसको पढ़ेंगे शांति से बाद में. तो ये सब मिलते हैं कुछ पेपर वर्क्स यहाँ पे. तो इसे हम करते हैं साइड. देन लेट्स सी व्हाट्स इनसाइड. तो यहाँ पे हमें मिलता है USB-C to USB-C. तो ये है हम लोग का लाइटनिंग 3.0 पोर्ट जो साथ में मिलता है अंदर में. नेक्स्ट व्हाट वी हैव इज़ द पावर केबल. तो ये है जो हम लोग का पावर ब्रिक से अटैच होएगा. बहुत बड़ा केबल है, एक ब्रिक जैसा. इसको ईटा फेंक के मार सकते, ईटा समझ के. एंड देन वी हैव दिस HDMI to HDMI. तो ये तीनों चीज़ हम लोग को बॉक्स के अंदर में मिलता है. सो दैट्स अ नाइस थिंग. तो अब इसको साइड करते हैं अपने. और यहाँ पे एक VSA माउंट भी मिलता है हमें साथ में. लेट मी जस्ट पुट इट टू द साइड. तो ये आप जैसे कि देख सकते हैं हमें वॉल माउंट भी मिलता है इफ़ यू वांट. सो वाइट कलर में है एज यू कैन सी. दिस इज हाउ इट लुक्स. आई विल बी कीपिंग इट टू द साइड. एंड देन ये बड़ा सा थर्मोकोल पीस आता है. और ये यहाँ पे वो केबल का कवर है which helps in hiding all the cables. और यहाँ पे स्टैंड के साथ अटैच्ड हमें मिलता है बड़ा सा भारी सा मॉनिटर. कोई भी इसके साथ पुशअप्स कर सके. So here we go guys. Here is the beauty we all have been waiting for. So this is how she looks and pretty dirty from behind as you all can see. आप लोग को यहाँ से इस एंगल से दिखा देता हूँ. थर्मोकोल चिपका हुआ है पूरे साइड में. सो लेट मी क्विकली रिटर्न बैक टू यू. Okay guys, so as you can see this is the monitor and here I've connected my Windows laptop to it. If you go to number 2, so as you can see over here, let me show you that it supports up to 100 Hertz refresh rate and this is a 2K display. So this is a very beautiful display. I mean the color contrast, it's really very good. And talking about the contrast ratio and other specs, you can see in the screen as shown, and the contrast ratio is 3000:1 and the sound quality is also very good. It has stereo speakers. So let me show one of my videos how it sounds. And then we have the stand which is a bit sturdy. It's quite heavy also. And then we have the mouse. So as you can see and hear also that the audio output is really very good. सो एज यू कैन सी यहाँ पे हमें मिलते हैं पोर्ट्स लाइक द DC वोल्ट जो 24 वोल्ट्स पर आता है, HDMI डिस्प्ले पोर्ट और एक 85 वाट्स का थंडरबोल्ट और एक है 15 वाट्स का थंडरबोल्ट.
ऊपर ही हमें मिलता है 2 USB 2.2 और एक हेडफोन जैक, और यहाँ पे हमें मिलता है जॉयस्टिक कम पावर बटन। और जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे इसको ऐसे करके नीचे भी पुश किया जा सकता है। सो इट्स दैट सिंपल। इसको आप ऐसे करके नीचे और ऊपर कर सकते हैं। तो जैसे कि आपने देखा, दिस इज़ अ वेरी ब्यूटीफुल डिस्प्ले और कलर कॉन्ट्रास्ट भी बहुत अच्छा है। द कॉन्ट्रास्ट रेशियो इज़ अराउंड 3000:1 एंड स्टीरियो स्पीकर्स है जिसमें कि आवाज़ बहुत अच्छे से आता है। एंड इफ़ यू हैव द मैकबुक एयर 2017 और अर्लियर, देन आई वोंट प्रेफर यू टू यूज़ दिस एज योर सेकेंडरी डिस्प्ले बिकॉज उसमें बहुत ख़राब तरीके से आता है। आई हैव ट्राइड इट। So as you can see here, I have connected the MacBook Air 2017. So this is not well optimized for this particular device, so you'll have to be aware of this. So मुझे एक और चीज़ बोलने का था that this pad should have been a wireless charging pad. Like if you had your AirPods or your phone, wireless charging phone on this, and it would just charge keeping on this pad. And it's pretty comfortable in the eyes. 1500R का इसका curvature है as per Samsung, and it's a typical VA panel Samsung things, not an IPS that we get. तो VA पैनल है, कॉन्ट्रास्ट रेशियो इज़ ओके। एंड कभी कभार अगर आप इसमें मूवीज़ देखेंगे तो इसके अंदर में थोड़ा सा शार्पनिंग का प्रॉब्लम आ सकता है कि जो अपने देख रहे हैं दैट्स नॉट दैट शार्प। तो वो एक चीज़ है। बट इफ़ यूर यूजिंग इट फॉर ऑफिस पर्पसेस और फॉर वीडियो एडिटिंग, दैन इट्स अ रियली गुड डिवाइस आई वुड से। सो अभी मैं आपको दिखाता हूँ इसमें पिक्चर इन पिक्चर मोड। सो फॉर दैट हियर as you can see, I'm running my Windows laptop and I've connected the Mac also through USB-C जो कनेक्टर हमें मिला था। and here as you can see I've turned on the picture in picture mode। तो यहाँ पे जैसे कि आप देख सकते हैं I have my Windows and ऊपर में you have the Mac showing। तो यहाँ पे हम लोग चाहे तो इसको चेंज भी कर सकते हैं if you want to adjust the size। like अगर मैं चाहूँ इसको 50-50, like one half will be the Windows and one half will be the Mac। so जैसे कि आप देख सकते हैं here I have my Windows and on the right side we have the Mac being casted। so आप दो माउस को कनेक्ट कर सकते हैं या फिर पीछे एक तो माउस मॉनिटर में लगा दिए तो you can use it simultaneously। और अगर आप चाहें तो यहाँ पे आप अपना काम कर सकते हैं। and here you can connect your PS5 or PS4 and then play games also। so you have this picture in picture functionality also in this monitor। ये थे इनिशियल इंप्रेशंस। तो अगर आपको और कुछ क्वेश्चंस है तो कमेंट सेक्शन में लिखिए। एंड इफ यू आर न्यू टू द चैनल, डू हिट द सब्सक्राइब बटन एंड आई होप टू सी यू गाइस इन माय नेक्स्ट वीडियो।